الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی سے متعلق ہم لوگ روزانہ کوئی نہ کوئی مسئلہ سنتے آ رہے ہیں۔ آج کے درس میں ہم لوگ قضاء حاجت کے آداب مختصراً سنیں گے انشاءاللہ۔ آپ نے وہ واقعہ مقرر سنا ہے کہ یہودی بطور طعنہ بطور مذاق کے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کرتے تھے کہ تمہارے نبی نے تمہیں ہر چیز سکھائی حتیٰ کہ قضاء حاجت کے آداب تک سکھائے، تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرمانے کے بجائے، جھجکنے کے بجائے بڑی شان سے انہوں نے کہا کہ ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھلایا ہے۔ اور پھر اللہ کے نبی نے جو آداب سکھلائے ہیں ان میں سے چند آداب حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گنائے۔ اسی بات معلوم ہوتی ہے کہ اسلام نے ہم اور آپ کو استنجا کرنے، قضاء حاجت تک کرنے کے آداب سکھائے ہیں۔ آپ ذرا باریکی سے نوٹ کر کے دیکھیے، میں آپ کے سامنے جو مسائل ذکر کرنے جا رہا ہوں کہ اسلام ہمارا کتنا اچھا دین ہے اور کتنی باریکی سے ہم اور آپ کو ایک ایک چیز سکھاتا ہے، اور جس دین میں اتنی باریک باریک باتیں سکھائی گئی ہوں، زندگی کے بڑے بڑے مسائل کا آسان حل کیا اس دین کے اندر نہیں ہوگا؟ یقیناً ہے، بس ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگ دین سیکھنا شروع کریں۔ جب سیکھنا شروع کریں گے تو دین آسان ہوگا اور دین کے ساتھ زندگی آسان ہوتی چلی جائے گی۔ کہ اسلام کی یہ خوبی ہے کہ وہ اسلام انسان کو ایسے سکھاتا ہے، ایسی تربیت کرتا ہے کہ اس کی زندگی کے مسائل آسان بھی ہو جائیں، حل بھی ہو جائیں، ساتھ میں ایک انسان مہذب انسان بنتا جائے۔ قضاء حاجت کے سلسلے میں نبی علیہ السلام کے سکھائے ہوئے جو آداب ہیں ان میں سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ آدمی کو جب ضرورت محسوس ہو تو آدمی کو فوراً قضاء حاجت کر لینی چاہیے۔ پیشاب کی ضرورت ہو یا پھر قضاء حاجت کی بات ہو تو آدمی کو روک کر نہیں رکھنا چاہیے۔ آج میڈیکل سائنس یا اطباء یا حکمت کے میدان کے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ آدمی کو جب ضرورت محسوس ہوتی ہے تب اگر وہ قضاء حاجت نہ کر کے روک لے، جیسے بہت سارے لوگ رات میں اٹھنا حرج محسوس کرتے ہیں، یا کسی کام پر بیٹھ گئے ہیں تو کام سے نکل کر جانا ان کو بہت مشکل لگتا ہے، دکانداری میں بیٹھے ہیں تو دکان سے نکل کر جانا ان کو مشکل لگتا ہے، وہ روکتے ہیں۔ اس وقت تک روکتے ہیں جب تک ان کے لیے ناقابل برداشت ہو جائے، تب جا کر وہ اپنی ضرورت پوری کرتے ہیں۔ اطباء حکما کا کہنا ہے کہ صحت کے اعتبار سے انتہائی نقصان دہ، استنجا پیشاب کا روکنا ہو یا قضاء حاجت کو روکنا ہو، اس سے بڑے نقصانات ہوتے ہیں۔ تو اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم اور آپ قضاء حاجت کے معاملے کو نہ روکیں۔ یہ ہمیں کہاں سے معلوم ہوتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے جس میں نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ وَلَا وَهُوَ يُدَافِعُهُ الْأَخْبَثَانِ، کہ آدمی نماز اس حالت میں نہ پڑھے کہ اسے اخبثان، دو خبیث چیزیں یعنی استنجا کی ضرورت یا قضاء حاجت کی ضرورت، ان دونوں میں سے کوئی چیز اسے جو ہے زور لگا رہی ہو، یعنی اس کو قضاء حاجت شدت سے محسوس ہو رہی ہو، ایسی حالت میں آدمی نماز نہ پڑھے۔ مسئلہ یوں سمجھ میں آتا ہے کہ سب سے پہلے تو یہ کہ نماز میں اگر آپ کو قضاء حاجت کی ضرورت محسوس ہوتی ہے تو آپ نماز چھوڑ کر جائیں گے، قضاء حاجت پہلے پوری کریں گے اور پھر واپس آ کر نماز مکمل کریں گے۔ اگر نماز سے پہلے ضرورت محسوس ہو رہی ہے تو پھر آپ پہلے قضاء حاجت پوری کر کے آئیں گے۔ بہت سارے لوگ جماعت پانے کے جذبے میں اپنی ضرورت کو دبائے ہوئے آتے ہیں، یہ اسلام کی نظر میں پسندیدہ طرز عمل نہیں۔ اور اسی حدیث سے یہ بھی سمجھ میں آتا ہے جب نماز کو چھوڑ کر جانا اسلام نے حکم دیا، ضرورت محسوس کرنے پر نماز چھوڑ کر جانے کا اسلام نے حکم دیا ہے، تو بدرج اولا جب آپ عام کاموں میں ہوں گے تب آپ کو بدرج اولا اس ادب کا خیال رکھنا چاہیے۔ تو یہ پہلا ادب ہے کہ ضرورت محسوس ہو تو تاخیر نہ کریں۔ دوسرا ادب جو اس سلسلے میں اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھایا ہے وہ یہ کہ جب قضاء حاجت کے لیے جائیں تو ہم پردے کا پورا پورا خیال رکھیں۔ آج ہمارے دور میں چونکہ
इस्तिंजा खाने बने हुए हैं, घरों के अंदर टॉयलेट हैं, हमामात बने रहते हैं, यह मामला उतना ज्यादा अहम नजर नहीं आता। लेकिन आज भी करियों में, जहां लोग खेतों में, जंगलों में या फिर ये कि मैदानों में कदाए हाजत करते हैं, वहां ये मामला बड़ी अहमियत का हामिल है। आपको पता है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हजरत मुगीरा बिन शोबा रदी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, सुनन की रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम का यह मामूल था कि जब कजाए हाजत के लिए जाते तो अबअद, बहुत दूर जाते, यानी लोगों को नजर ना आ सकें, दूर जाकर अल्लाह के नबी कजाए हाजत करते थे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजिजात में यह भी जिक्र किया गया है कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कजाए हाजत के लिए तशरीफ ले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पर्दा करने के लिए कोई मुनासिब जगह नहीं मिल रही थी। जरूरत पूरी करनी है लेकिन वो जो छुपने के लिए कोई मुनासिब जगह चाहिए, आड़ चाहिए, वो नहीं मिल रही है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दो दरख्त थे जिनकी टहनियां दूर दूर थी, अल्लाह के नबी ने एक दरख्त की टहनी पकड़कर कहा इन कादी, तो झुक जा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर दरख्त की वो टहनी झुक कर आ गई। दूसरे दरख्त की भी अल्लाह के नबी ने पकड़ी, वो दोनों टहनियां आकर आपस में ऐसी मिल गईं कि अल्लाह के नबी के लिए पर्दा हो गया। एक तो ये अल्लाह के नबी का मौजीजा, दरख्त की टहनियां अगर कोई पकड़ के ऐसे बुलाए नहीं आती, वो तो अपनी जगह रहती हैं। लेकिन इस मौजीजे के साथ साथ पता चलता है कि अल्लाह के नबी इसका कितना एहतमाम करते थे। आपने वो हदीस भी सुनी है कि दो लोगों की कब्र के पास से अल्लाह के नबी का गुजर हुआ जिनको कब्र में अजाब दिया जा रहा था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके अजाब दिए जाने के जो असबाब गिनाए हैं उनमें से एक सबब, एक रिवायत के मुताबिक कान ला यस्ततिरु मिन बौलिही, इनमें से एक आदमी जब इस्तिंजा करता था तो पर्दा नहीं करता था। तो हमारे समाज में पर्दे का जो मामला है, आदमी को जो है पर्दा करने का जो मसला है, इससे हमें एतराज, इसका ख्याल रखना चाहिए। खास तौर पर नए जमाने के अंदर आप जानते हैं किसी भी आवामी मुकाम पर जब आदमी जाता है, कजाए हाजत के लिए टॉयलेट बने रहते हैं, लेकिन आदमी को अगर पेशाब करना हो तो आदमी के लिए बाकायदा बाहर ही ये बने रहते हैं, सिर्फ एक पत्थर की आड़ होती है जिसमें बसा औकात बेपर्दगी हो जाती है। इसलिए बेहतर यह होगा कि आप इस्तिंजा के लिए भी जा रहे हैं, पेशाब के लिए भी जा रहे हैं, तो आप चले जाइए हमाम ही में जाकर कीजिए, यानी बैतुल खला ही में जाकर कीजिए, टॉयलेट ही में जाकर आप कीजिए, ये ज्यादा बेहतर है। और अगर वहां करने मजबूरी भी है तो इसका ख्याल रखें कि पर्दा पूरा होना चाहिए, पर्दा पूरा होना चाहिए। यह दूसरा बड़ा अहम अदब है जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। तीसरी बात जिसका ख्याल रखना चाहिए कदाए हाजत करते हुए कि अवामी मुकामात में आदमी को कजाए हाजत नहीं करना चाहिए, यानी ऐसी जगह कजाए हाजत नहीं करनी चाहिए जहां लोगों के चलने फिरने की या किसी और जरूरत की जगह हो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अपने अल्फाज में यूं बयान फरमाया, हजरत मुआद इब्ने जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इत्तकुल मलाइन अस्सलास, तीन लानत की जगहों से परहेज करो। क्या मतलब है इसका? हदीस के अगले अल्फाज वाजे करते हैं। अल्लाह के नबी ने बताया पनघट, जहां जानवरों को पानी पिलाने के लिए लाया जाता है, वहां कजाए हाजत ना करो। बीच रास्ते में कजाए हाजत ना करो। साए में कजाए हाजत ना करो। उस दौर की जिंदगी के हिसाब से लोग जब चलते थे तो रास्ते के बीच में ही चला करते थे, दाएं बाएं चलने में कीड़े पतंगों का डर रहता था, पुख्ता सड़कें तो होती नहीं थी। वहां अगर कोई आदमी कजाए हाजत कर ले तो चलने वाले को लाजिमी तौर पर तकलीफ होगी, तो आदमी गुस्सा होकर क्या करेगा, लानत भेजेगा, कहा ये लानत की जगह है गोया। ऐसे ही पनघट, जहां जानवरों को लाकर पानी पिलाया जाता है, वहां अगर कोई आदमी कजाए हाजत कर दे तो फिर जाहिर बात है वहां भी लोग लानत भेजेंगे। और वैसे ही दरख्त, कोई सायादार दरख्त है जहां लोग आराम करते हो, वहां कोई किसी तरफ कजाए हाजत कर दे, आदमी आराम करने के लिए आए, बदबू भी आए, तो आदमी लानत भेजेगा। तीन लानत की जगहों से परहेज करो, ये नबी अलैहिस्सलाम के अल्फाज हैं। लेकिन क्या ये तीन ही जगहें हैं? अहले इल्म ने लिखा है कि अवामुन नास को तकलीफ देने वाले ऐसे सारे मुकामात पर कजाए हाजत करने से परहेज करना चाहिए। जैसे मुस्लिम मोहल्लों में से बाज मोहल्लों में ऐसा होता है, गैर मुस्लिम मोहल्लों में भी होता है लेकिन बदनाम मुसलमान है, इसलिए मैं उसका हवाला दे रहा हूं। घर से बाहर निकाला, मोरी के किनारे बिठा दिया, एकदम बच्चे को वहीं गंदगी करवा दी। अब रास्ता चलने वालों को तकलीफ होती है उससे,
नहीं ये दुरुस्त नहीं, ये दुरुस्त नहीं, पहले दिन से तरबियत होनी चाहिए इस बात की। आदमी मिसाल के तौर पर पानी लेने की जगह है कहीं, लोग आते हैं वहीं आकर कदाए हाजत के बाद सफाई करके जाते, नहीं वो जगह नहीं है उस चीज की। इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि जो आवाम के अवामी मुकामात होते हैं उन मुकामात पर आदमी को कदाए हाजत नहीं करनी चाहिए, और उन मुकामात पर कदाए हाजत के बाद सफाई के लिए भी लोगों को आना नहीं चाहिए। ये जो है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिखाया हुआ एक बड़ा अदब है जो हम और आपको जिसका ख्याल रखना चाहिए। एक अदब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी सिखाया कि आदमी अगर खुले मैदान में इस्तिंजा के लिए जा रहा है तो जब तक जमीन से करीब ना हो जाए अपना कपड़ा जो है उठाए नहीं। हजरत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम का यह मामूल था, जब कजाए हाजत के लिए जाते तो जब तक जमीन से करीब नहीं हो जाते आप अपना कपड़ा ना उठाते, इस ख्याल से कि कहीं जो है किसी आदमी की नजर ना पड़ जाए। हया का यह भी बाब है, इस्लाम का यह भी अदब है कि आदमी इसका ख्याल रखे। अब आप सोचें अल्लाह के नबी इतना एहतमाम करते थे, बहुत सारे लोग खुले मैदानों में इस्तिंजा करते हैं, एक आदमी खड़ा हुआ है दूसरा उसी के बाजू खड़ा हो जाता है तीसरा, ऐसे कि जो है कोई पर्दा नहीं आदमी का, नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सिखाया कि आदमी इसका ख्याल रखे, अगर खुले मैदान में आप जा रहे हैं तो आप जमीन से करीब होने के बाद ही कपड़ा अपना हटाएं या उतारें या जो भी आपकी जरूरत है इसका ख्याल रखकर करें। अक्सर हम, मैं सफर करता रहता हूं तो अक्सर देखने का मौका मिलता है, रात में कहीं या फिर सफर के दौरान बस कहीं रुकती है और वहां अगर कोई मुनासिब इस्तिंजा खाना ना हो लोग बाजू बाजू खड़े होकर शुरू हो जाते हैं, हया नहीं शर्म नहीं, जरा बराबर जो है अपनी अपने पर्दे का ख्याल नहीं लिहाज नहीं। और यह माहौल अक्सर जो है दोस्तों के दरमियान भी होता है, जो दोस्त एक साथ खेलने वाले पलने वाले बढ़ने वाले उनके अंदर भी होता है, वह समझते हैं कि दोस्ती का मतलब यह है कि इसमें भी दोस्ती चलती है, नहीं ऐसा नहीं, यह हया का बाब है। यहां लोगों को इसका ख्याल रखना चाहिए कि हर आदमी को अपनी शर्म और हया का लिहाज रखना चाहिए, यह भी इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ एक अदब है। एक और अदब नबी अलैहिस्सलाम का सिखाया हुआ यह भी है कि आदमी को इस्तिंजा खाने में कोई ऐसी चीज लेकर नहीं जानी चाहिए जिस पे अल्लाह तबारक व तआला का नाम लिखा हो या कुरान की आयतें हो वगैरह, अल्लाह का जिक्र जिस पर हो ऐसी चीज लेकर नहीं जाना चाहिए। यह जो है इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ अदब है, इल्ला इनके ऐसी कोई चीज हो कि जिससे छुटकारा पाना नामुमकिन हो। जैसे मिसाल के तौर पर आज मोबाइल के अंदर कुरान भी होता है, बहुत सारे लोग रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब मोबाइल अगर बाहर रखकर जाएंगे तो वापस आने के बाद तो मोबाइल मिलेगा नहीं, ऐसी सूरत में आप अगर जेब में रखकर जाते हैं जायज है। यह क्यों कहा गया, यह अदब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से असल में एक हदीस मरवी है, उस हदीस के सही या ज़ईफ होने में इख्तिलाफ है अहले इल्म के दरमियान, जिसमें यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस्तिंजा में खाने में दाखिल होते तो अपनी अंगूठी निकाल के रख देते थे, इसलिए कि अंगूठी पे मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ था। लेकिन यह रिवायत सही है कि नहीं है कि इसमें इख्तिलाफ, अगर यह रिवायत सही हो जाती तो यह कहा जाता लाजिमी तौर पर आदमी उसका ख्याल रखे, लेकिन सही मसला यह है कि आदमी को हत्तल मकदूर कोशिश करनी चाहिए सिवाय ऐसी कोई जरूरत जैसे जो है बाहर रखकर जाने में इसका अंदेशा रहता है कोई अनजान आदमी आकर उसकी बेअदबी करे, कोई भी मसला या मोबाइल वगैरह जैसी चीजें, तो ऐसी कोई चीज अगर आदमी रख कर जाता है तो उसकी हैसियत वही है जैसे आपके मेरे सीने में कुरान है, अब उसे तो निकाल कर नहीं जा सकते तो इंसान मजबूर है तो जाएगा, इस्लामी शरीयत में उसकी छूट है, लेकिन आदमी को हत्तल मकदूर कोशिश करनी चाहिए, इसलिए कि ले जाने में उतना मसला नहीं है, आप अंदर लेकर जाते हैं उठते बैठते कुछ भी करते हुए अगर नीचे गिर जाए तो फिर यह मुनासिब नहीं है। यहां एक छोटी सी बात मैं जिमनन जिक्र कर देता हूं, बाज लोग अपने मोबाइल पर, अब कम हो गया लेकिन पहले था, रिंग टोन की जगह पर तकबीर रखे होते अल्लाह अकबर, या कोई कोई अलार्म रखे होते जिसमें कोई दुआ लिख के दुआ आती, कोई कुरान की आयत आती वगैरह, उसके अपने अहकाम हैं। लेकिन होता क्या, आदमी इस्तिंजा खाने में अचानक मोबाइल बजना शुरू होता है, हमाम से जो अल्लाह अकबर की आवाज आ रही नऊदु बिल्ला, इन सब चीजों का आदमी को ख्याल रखना चाहिए, इस्तिंजा जाते हुए ऐसी कोई गलती नहीं करनी चाहिए कि कोई चीज जिसका अल्लाह ताला का जिक्र हो ऐसी चीज इस्तिंजा खाने में लेकर न जाए। यह कदम यह भी है कि इस्तिंजा खाने के लिए आदमी दाखिल हो तो आदमी किबले की तरफ रुख ना करे, आदमी किबले की तरफ अपना मुंह भी ना करे,
क़िबले की तरफ अपनी पीठ भी ना करें इस्तिंजा करते हुए, चाहे पेशाब का मसला हो या कज़ाए हाजत का मसला हो, दोनों ही सूरतों में क़िबला रुख नहीं होना चाहिए। अब मुहद्दिसीन के दरमियान इस मसले में अहले इल्म के दरमियान इख्तिलाफ है कि यह हुक्म सिर्फ खुले मैदान में है या ये कि आदमी इमारत घर के अंदर हो तब भी इसकी पाबंदी जरूरी होगी। बाज़ अहले इल्म के पास यह है कि यह हुक्म सिर्फ उस वक्त है जब आप खुले सहरा में, खुले मैदान में इस्तिंजा कर रहे हैं, खेत खलियान में इस्तिंजा कर रहे हैं, तब के लिए है कि आप क़िबले की तरफ रुख ना करें, ना पीठ करें ना चेहरा करें। अलबत्ता आप अगर इमारत के अंदर हो तो जायज है, यह बाज़ अहले इल्म का मौकिफ है। वहीं बाज़ अहले इल्म का यह मानना है कि नहीं, आप इमारतों के अंदर भी हो तो अपने घर के टॉयलेट आप क़िबला रुख पर ना बनाए, ना चेहरा ना पीठ, दोनों क़िबले की तरफ, दोनों में से कोई भी नहीं होना चाहिए। इस सिलसिले में हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत है, कहते हैं हम मुल्क शाम आए, मदीना के थे, मुल्क शाम जब पहुंचे तो देखा कि कुछ बैतुल खला क़िबले की तरफ बने हुए हैं, तो फकुन्ना ननहरिफ, कहते हम जब बैठते थे तो थोड़ा रुख फेर कर बैठते थे, बिल्कुल क़िबले की तरफ ना होकर थोड़ा सा रुख फेर लेते और अल्लाह से मग़फ़िरत तलब कर लेते कि अगर हमसे इसमें गलती हो गई तो माफ कर दे। तो क़िबला रुख इस्तिंजा करने से परहेज करना चाहिए। घरों में अल्हम्दुलिल्लाह तामीर करते वक्त लोग ख्याल रखते हैं, लेकिन अक्सर सफर में जब आदमी उतरता है तो रोड के किनारे शुरू हो जाता है आदमी अपनी जरूरत पूरी करने में, यह नहीं देखता कि मशरिक मगरिब की सिमत कौन सी है, क़िबले की सिमत कौन सी है, वो नहीं देखता। आदमी को उसका ख्याल रखना चाहिए। एक अदब यह भी इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है कि आदमी अगर पेशाब कर रहा है तो कहीं भी रुका हुआ जो पानी होता है, नदी में पेशाब कर सकता है आदमी, नदी में जो बहता हुआ पानी है उसमें पेशाब कर भी दे तो ठीक है, इसलिए कि बहता पानी क्या होता है, उसके बाद वाली जो जमीन है उसे साफ कर देती है। लेकिन अगर रुका हुआ पानी है, जमा हुआ पानी है, तो उसमें पेशाब करने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। आपने फरमाया ला यबुलन अहदुकुम फिल माई राकित, रुके हुए पानी में कोई पेशाब ना करे। अब हमारे दौर में रुके हुए पानी में पेशाब करने का तसव्वुर कहां है, कभी आप जाएं किसी कुएं में या किसी तालाब में रुका हुआ पानी, वहां आपको पेशाब उस पर नहीं करना चाहिए। लोग जरूरत महसूस करते हैं, तालाब के बाजू ही बैठ गए, वहीं जरूरत पूरी कर ली, वहीं सफाई कर ली, नहीं, आप किनारे जाएं, जरूरत पूरी कर लें, पानी वहां से ले लें आप, लेकिन उसमें पेशाब ना करें। और इसकी सबसे वाज़े शक्ल है जो हमारे दौर में जो देखने में आती है, वह है स्विमिंग पूल के अंदर पेशाब करने का मसला। स्विमिंग पूल का पानी जो है वह रुका हुआ पानी है, उसमें आदमी को इस्तिंजा पेशाब करने से परहेज करना चाहिए। यह एक ऐसी गलती है जो बहुत सारे लोग करते हैं, एक ऐसी गलती है जिसमें बहुत सारे लोग मुब्तला हैं। यह अदब है, इस्लामी शरीयत हमें सिखाती है कि हम और आप इस बात से परहेज करें। इस्तिंजा के आदाब में से एक मसला यह भी है कि अगर पेशाब करना है तो आदमी को बैठकर ही करना चाहिए, बैठकर ही पेशाब करना चाहिए, और जमीन भी ऐसी देखनी चाहिए जहां से छींटे उड़कर वापस ना आए, कपड़ों पर, बदन पर छींटे उड़कर ना आए, नर्म जमीन देखनी चाहिए जिसमें आपका पेशाब गिरने के बाद छींटे ना उड़ाए, इसका ख्याल रखना चाहिए। लेकिन अगर कभी जरूरत पेश आ गई, कभी पेश आ गई खड़े होकर इस्तिंजा करने की, जैसे किसी को चोट लग गई है, या जैसे मैंने बताया कि आज अवामी मुकामात पे पेशाब करने के लिए जो जगह बनती है वो खड़े होकर यह आदमी कर सकता है, तो आदमी उसमें कर सकता है, लेकिन शर्त यह होगी कि वहां भी छींटे वापस उड़कर ना आने पाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही बुखारी में रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कौम के, एक कबीले के कचरा फेंकने की जो जगह होती उस जगह पर आए, और आने के बाद खड़े होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पेशाब किया। अहले इल्म ने लिखा है कि असल में उससे चंद दिन पहले अल्लाह के नबी घोड़े से गिर गए थे जिसकी वजह से आपके पैर में चोट आ गई थी। वहीं बाज अहले इल्म ने लिखा है कि नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह देखा कि चूंकि कचरा फेंकने की जगह है, बैठने में गंदगी लगने का इम्कान है, इसलिए खड़े होना ज्यादा मुनासिब अल्लाह के नबी ने समझा। चाहे ये सबब हो चाहे वो, मसला यह मालूम होता है कि बवक्ते जरूरत इस शर्त के साथ के पेशाब के छींटे ना उड़े आदमी खड़े होकर कर सकता है, वरना असल यही है कि आदमी को बैठकर पेशाब करना चाहिए। यह इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ एक अदब है। एक अदब यह भी है कि आदमी को इस्तिंजा करते हुए बात नहीं करनी चाहिए। यह हमारे समाज में दो तीन जगह जो है इसकी खिलाफ वर्जी नजर आती। पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका सबूत क्या है देख लें। हजरत
अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक आदमी गुजरा तो देखा नबी अलैहिस्सलाम कदाए हाजत के लिए बैठे हैं, तो उसने सलाम किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कोई जवाब नहीं दिया, अल्लाह के नबी ने जवाब नहीं दिया। यहीं से अहले इल्म ने मसला मुस्तंबत किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया, सलाम का जवाब नहीं देते, या तो कम अज कम अल्लाह के नबी कुछ तो कह देते उसको। अगर सलाम का जवाब देना ना मुनासिब होता तो जवाब ना देते, लेकिन कुछ और कह देते, कुछ और कह देते, कोई भी जुमला कहकर के उसको मुतमईन कर, लेकिन अल्लाह के नबी ने कुछ जवाब नहीं दिया। यहां से अहले इल्म ने कहा कि आदमी को इस्तिंजा करते हुए बातचीत नहीं करनी चाहिए। हमारे समाज में गलतियां दो किस्म की होती हैं, एक तो ये कि जैसे मैंने कहा ना, खेत खलियान में जिन लोगों को पुराने जमाने का तस्वूर है, या आज भी करियों में जब जाते हैं तो दूर बैठते हैं, दूर बैठते हैं, एक दूसरे की नजरों से छुप कर बैठते हैं लेकिन बातें करते हैं, ये तस्वूर हमारे समाज में। और वहीं ये भी होता है बसा औकात घरों के अंदर हमाम के अंदर इस्तिंजा कर रहा है, बाहर से आवाज दी जाती है तो वह अंदर से जवाब देता है। नहीं, अगर इस्तिंजा कर रहा है तो उस हालत में आदमी को बात नहीं करनी चाहिए। इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ यह भी अदब है। एक अदब यह भी है, हजरत अबू कतादा रदी अल्लाह तआला से मरवी है, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि जब तुम में से कोई आदमी इस्तिंजा करे तो अपने दाएं हाथ से शर्मगाह को न छुए। दाएं हाथ से आप पानी ले सकते हैं, दाएं हाथ से आप मदद ले सकते हैं, लेकिन इस्तिंजा के लिए, सफाई के लिए, या किसी भी मकसद के लिए अपने दाहिने हाथ से अपनी शर्मगाह को नहीं छुएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पे मना किया कि दायां हाथ शर्मगाह को ना लगाया जाए, जरूरत के लिए बायां हाथ है, अल्लाह ताला ने दिया, उससे इस्तिंजा कर लें। दो अदब बल्कि तीन अदब और है, मुख्तसर आपके सामने बता दूं। एक अदब यह भी इस्लामी शरीयत ने सिखाया कि अगर कोई आदमी ढेले या पत्थर से इस्तिंजा कर रहा है, खास तौर पे कजाए हाजत के बाद, पेशाब का मसला आसान है लेकिन कजाए हाजत के बाद, तो उसमें गोबर और हड्डी वगैरह ऐसी चीजों से परहेज करना चाहिए, यानी जो चीज फी नफसी ही नापाक हो, या फिर ये कि उसके अंदर कोई दूसरी मुमानात शरीयत में आई हो, इससे आदमी को परहेज करना चाहिए, एक बात। और दूसरी बात यह है कि आदमी को तीन पत्थर कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए, पत्थर का मतलब तीन ढेले, कम से कम तीन ढेले आदमी इस्तेमाल करें, कम से कम तीन करना जो है ये मुस्तहब है, अगर मयसर हो, किसी को ना मिले तो ठीक है, लेकिन तीन कम से कम होने चाहिए। बाज़ अहले इल्म ने इसे वाजिब तक कहा कि कम से कम तीन, उससे कम में पाकी होती भी नहीं है। तो अब यहां देखें, हमारे और आपके समाज में ढेलों का तस्वूर गया, अब तो पेपर का तस्वूर है, टिश्यू पेपर का मामला है, लोग पेपर इस्तेमाल करते हैं, जायज है, जायज है, लेकिन इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि जैसे तीन ढेलों का इस्तेमाल करता है, आदमी भी एक से जायद मरतबा सफाई कर ले, ताकि सफाई पूरी तरीके से इत्मीनान से हो जाए। यहां एक मसला मैं आपको बताऊं, पानी है, पानी से भी आदमी पाकी हासिल कर सकता है, अगर ढेला या इस किस्म का पेपर है उससे भी इस्तेमाल करके पाकी हासिल कर लेता है, कोई हर्ज नहीं, लेकिन अगर दोनों को इस्तेमाल करता है तो यह ज्यादा बेहतर है। ये दोनों का इस्तेमाल अगर करे, इस्लामी शरीयत की नजर में ज्यादा पसंदीदा है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अहले कुबा की तारीफ करते हुए कहा, फीही रिजालु युहिब्बुना यततहरू, वहां ऐसे लोग हैं जो पाकी हासिल करने में बहुत दिलचस्पी रखते हैं, और ऐसे पाकी हासिल करने वालों से अल्लाह मोहब्बत करता है। तो अल्लाह के नबी ने जब उनसे पूछा कि तुम्हारी पाकी की तारीफ अल्लाह ने की है तो इसकी वजह क्या है, तो उन्होंने कहा कि इसकी वजह यही है कि हम पहले ढेले इस्तेमाल करते हैं, फिर उसके बाद हम लोग पानी से भी इस्तिंजा करते हैं, तो इसलिए अगर पाकी हासिल करने में इसका ख्याल रखा जाए तो बेहतर है। और अगला अदब यह है, हजरत अनस इब्ने मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है कि अल्लाह के नबी जब इस्तिंजा के लिए दाखिल होते, जाहिर बात है दाखिल होने का तस्वुर कोई कमरा कोई हमाम बना हो तब, खुले मैदान में तो इसका तरीका मुश्किल होता है, लेकिन अल्लाह के नबी का तरीका यह होता, जब दाखिल होते तो अपना बायां पैर पहले आगे बढ़ाते फिर दायां पैर अंदर रखते, और जब निकलते तो दायां पैर पहले बाहर निकालते फिर उसके बाद बायां पैर बाहर निकालते। इस अदब का भी ख्याल रखना चाहिए। और आखिरी जो अदब इस सिलसिले का है वो ये है कि हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, सुनन अबी दाऊद और इब्ने माजा की रिवायत है कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम कदाए हाजत से निकल कर आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटा सा जो बर्तन था उसमें पानी था उससे आपने अपने हाथ धोए।
ठीक है, आप इस्तिंजा के वक्त अपना हाथ धुल लेते हैं, उसी इस्तिंजा के वक्त ही आप अपना हाथ भी धुल लेते हैं, लेकिन इस्तिंजा खाने से निकल कर आ रहे हैं। आज हमारे जमाने में, हमारे माहौल में यह मसला आसान है, आप जो है बेसन से हटकर इसके पास से, टॉयलेट के इस बेसन से हटकर हाथ धुलने वाले बेसन के पास आए तो अपना हाथ धुल लिया करें। यह नबी अलैहिस्सलाम का सिखाया हुआ एक अदब है कि इस्तिंजा करके फारिग होकर जब आप आए तो अपना हाथ धुल कर आए। मुझे हमारी मस्जिद का यह मसला बहुत अच्छा लगता है कि बाहर जो है अलग से फिर नल लगा हुआ है कि अगर कोई आदमी इधर भी नहीं जाता तो यहां भी आकर हाथ धुल ले, लेकिन धुल कर आए आज। तो ये जो अदब है इस बात का ख्याल रखें। हाजीन गिरामी, ये कज़ाए हाजत के आदाब हैं जो इस्लामी शरीयत ने मुझको और आपको सिखाए हैं, हमें इन आदाब को अपनाना चाहिए और अपनी जिंदगी को संवारना सुधारना चाहिए। मुसलमान मुहज्जब होता है, मुसलमान मुअद्दब होता है, मुसलमान ऐसी छोटी बड़ी हर तालीम का पाबंद होता है, तभी एक मुसलमान मिसाली इंसान बन पाता है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, खवातीन को इन बातों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।